नमस्ते बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि समुंदर की गहराई में कौन कौन से जीव रहते हैं? चलो आज हम मिलते हैं इस मजेदार और अजीब समुद्री दोस्तों से। 1. एंगलर फिश। ये है एंगलर फिश, समुंदर की गहराई में रहने वाली मछली जो अपने सिर की रोशनी से शिकार को फंसाती है, जैसे कि इसके पास अपनी खुद की टॉर्च हो। 2. ऑक्टोपस। ऑक्टोपस के हैं 8 हाथ और कमाल की बात यह है कि ये रंग भी बदल सकता है छुप जाने के लिए। 3. ड्रैगन फिश। ड्रैगन फिश समुंदर की अंधेरी दुनिया में रहती है और नीली रोशनी से चमकती है, असली समुद्री ड्रैगन। 4. मंटिस श्रिम्प। ये है मंटिस श्रिम्प, इतनी तेज मारता है कि कांच भी टूट जाए और इसके रंग जैसे इंद्रधनुष। 5. जाइंट स्क्विड। जाइंट स्क्विड विशालकाय स्क्विड जिसकी लंबाई हो सकती है एक बस जितनी। क्या आपने इतनी बड़ी मछली देखी है? 6. नारवेल। नारवेल को कहते हैं समुद्र का यूनिकॉर्न क्योंकि इसके माथे से निकलता है लंबा सा सींग। 7. डॉल्फिन। डॉल्फिन है सबसे समझदार, ये खेलती है, बातें करती है और इंसानों से दोस्ती भी करती है। 8. हैमरहेड शार्क। इस शार्क का सिर है हथौड़े जैसा, इसे देखकर लगता है कि ये सुपर हीरो है। 9. सी स्लग न्यूडिब्रेंच। सी स्लग दिखती है जैसे कोई रंग बिरंगी फूलों वाली मिठाई, लेकिन ये असली समुद्री जीव है। 10. हेयर क्रैब। हेयर क्रैब के शरीर पर बाल जैसे बाल, लगता है जैसे केकड़ा स्वेटर पहनकर घूम रहा हो। 11. क्लाउन फिश। निमो को याद है, वही प्यारी क्लाउन फिश जो रहती है अपनी नरम एनीमोनी में। 12. पफर फिश। ये है पफर फिश जो डरते ही एक बड़ा सा गुब्बारा बन जाती है, फूफ। 13. बायोलुमिनेसेंट जेलीफिश। ये जेलीफिश अंधेरे में चमकती है जैसे समुंदर के नीचे तारे टिमटिमा रहे हों। 14. कटल फिश। कटल फिश रंग बदलने की मास्टर है, कभी नीली कभी पीली, बस सोचो और रंग बदलो। 15. ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल है दुनिया का सबसे बड़ा जीव, इसका दिल भी एक कार जितना बड़ा होता है।